हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू साउंड टेक चैनल और मैं हूं के। दोस्तों, ये आहूजा का एम्पलीफायर है 250 वाट का SSA 250 DP। ये 13,500 का एम्पलीफायर होता है। ऑनलाइन 14-15 हज़ार तक बिकता है। तो इसमें 6 माइक एक साथ चल जाते हैं। हालांकि उन्हीं में से इस 2 ऑक्स का भी ऑप्शन है उसी वॉल्यूम पर। तो इसमें बास ट्रबल के अलावा ये मास्टर और ये ओवरलोड स्विच और इसके नीचे पावर बटन। तो दोस्तों, जैसे 250M होता था पहले, वैसे 250 DP है। बस इस पे USB प्लेयर आ गया है। और ये इसके पहले हैंडल उसका मेटल का राड था और ये इसका प्लास्टिक का है। ये आहूजा का है। ये 24 वोल्ट बैटरी से भी चल जाता है। और कॉमन 70 वोल्ट 100 वोल्ट जैसे पहले होता था ड्राइवर यूनिट चलाने के लिए लाइन मैचिंग वाली, वैसे ये भी है। तो इसमें लाइन इन आउट के अलावा प्री एम्प आउट भी है। साथ में 2 ऑक्स के सॉकेट जो बैक साइड पे आप देख रहे हैं। तो दोस्तों, इसको मैं आपको चला के दिखाता हूँ। हालांकि ये पहले जैसे आता था 250M उतना मजबूत नहीं लग रहा। ऊपर के कवर वगैरह उससे थोड़ा हल्के हैं और इसके स्टिप भी थोड़ा हल्के हैं। ये इसका पावर केबल है, ये आहूजा का ही। तो दोस्तों, आपने देखा आहूजा का 250 वाट का SSA 250 DP। अब मैं इसको आपको चला के दिखाता हूँ। इसके माइक चेक कराता हूँ। हेलो हेलो, ये आप देखिए। हेलो चेक, हेलो टेस्टिंग, हेलो हेलो हेलो। और ये सिलेक्टर स्विच है हॉर्न और बॉक्स का। हेलो चेक, हेलो टेस्टिंग, हेलो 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 हेलो। देख रहे हैं दोस्तों। और ये दूसरा हेलो माइक, हेलो हेलो चेक, माइक हेलो 2 टेस्टिंग, का हेलो सॉकेट। हेलो और हेलो हेलो टेस्टिंग, हेलो हेलो तो हेलो हेलो दोस्तों, हेलो ये था चेक, हेलो टेस्टिंग, हेलो 250 हेलो वाट का हेलो चेक, हेलो आहूजा का टेस्टिंग, हेलो हेलो एम्पलीफायर हेलो चेक, हेलो जिसे आप हेलो देख रहे हेलो थे। हेलो तो फिर हेलो मिलते हैं अगली वीडियो के हेलो साथ हेलो। दोस्तों। तब तक के लिए नमस्कार।